हेलो फ्रेंड, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप? अच्छे ही होंगे, मैं भी ठीक हूँ। आज हमारी बकरी को देखो सर्दी जुकाम हो गई है, बहुत परेशान है। उसके छोटे छोटे बच्चे दो हैं, दो बकरियों के, इस बकरी के दो बच्चे हैं। इसके ये दो बच्चे हैं, ये देखो। मेमू मेमू, एक जो बकरिया के जाके हैं, ये जाके हैं, ये देखो, ये देखो, ये इसके जाके हैं, ये बकरा, ये बकरा है और ये पटिया है, इसके हैं। दो बच्चे उसके हैं, ये वाले, ये इसके हैं। दो बकरियां हैं तो दो बकरियों के दो दो बच्चे हैं, और बच्चे भी बड़े सुंदर हैं, देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। देखो खेल रहे हैं वो। चार बच्चे हैं छोटे छोटे। बकरियों को इतना इंतजाम करके रखा, तब भी देखो सर्दी उसके लग गई। चारों तरफ ही पल्ली लगी है और ऊपर देखो टीन डरी। आराम से इनको हमने अच्छे से व्यवस्था कर दी, तभी जानवर हैं को सर्दी लग जाती है। अब जो बच्चे खेल रहे हैं काफ़ी। अभी इनको सुबह हमने इनके स्वेटर वेटर पहनाए थे, सब निकाल दिए। अब वो देखो कैसे खेल रहे हैं। बहुत ही प्यारे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे खुद ही इनको खिलाते रहते हैं, गोद में उठा लेते हैं। मम्मी के बहुत ही अच्छे लगते हैं बच्चे, तो देखने में इनको बहुत ही आनंद आता है। इसलिए यह बकरिया सही है। और इस बकरिया की ये दो मेहमान हैं और उसकी दो बच्चियाँ आई हैं। देखो चढ़ रहे, ओहो। इधर इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, आओ आओ बाबू, इधर आजा, इधर आजा। हमारे के बर्तन वाले भैया देखो आए हैं। देखो सब लोग बर्तन कैसे खरीद रहे हैं, बर्तन खरीद रहे हैं। सुबह सुबह इतनी ठंड लगती है, दोपहर में तो नहीं लगती। उधर सब लोग बैठे हैं, देखो खरीदारी हो चुकी। लाइट आएगी, ये बिटिया को बुला दें, पानी आनी समर चला दी। ये सब खाली डब्बा है। कितने सारे आज हमने कपड़े धुले। हम जा रहे उसको निपल से दूध पिला दें, बकरी के बच्चे को निपल में भर के दूध पिला दें। जाके निपल नहीं मिल रही, कहाँ रख दी। निपल देखो मैंने भर ली है, बच्चों को दूध पिलाएंगे आगे, बकरी के बच्चों को। और अभी उसकी तबीयत ठीक नहीं है तो दूध उसके पास नहीं है, और उसमें निपल में दोनों बच्चों को दूध पिला देंगे जाके। देखो मेरी बकरी के बच्चे देखो कैसे दूध पिला, निपल से दूध पी रहे दोनों। देखो कैसे, आहा आहा, दोनों पिला, दोनों को, दोनों पिला। देखो मेरी बिटिया भी देख रहे, मजा आ रहा है इसको। दूध पी रहे हैं, देखो बाबू दूध, हाँ दूध दूध दूध, तुम पीती हो? निपल से आरुषि दूध पिला रही है, अब इसे पिलाओ। ये देखो मेरी सृष्टि को मजा आ रहा है, बाबू दूध पिला रहे हैं बच्चे को, मेरी आरुषि दूध पिला रही है दोनों बच्चों को। देखो कितने आराम से। इसकी माँ बीमार है, बकरी मेरी बड़ी वाली बकरी बीमार है, इसलिए बच्चे इसको दूध पिला रहे हैं। इनको देखो, इनको देखो, आह, इनको जो देखो अच्छा लग रहा है। हाँ क्या बोल रही हो? वो देखो वो खड़ी है, वो पानी नहीं खा रही है, सिर्फ पत्ता खा रही है खाली। इसको देख लो। मेरी आरुषि का ध्यान अच्छे से रखती हैं, छोटे छोटे बच्चों को ऐसे निपल से दूध पिला दे मेरी बिटिया। दोनों पी गए, अब इसे पिलाओ, ऐसे इसको भी पिला दो। तुम चलो, तुम्हें पी रहे हो, निकल
ये जैसे ये कह रही कि हमें पिलाओ, ये कह रही हमें पिलाओ। दोनों बच्चों को खूब इंटरेस्ट है गेम में। ले पकड़ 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 ले। हमने प्लाट में बच्चा चाहिए रखा था सबने। देखो पूरा दूध खत्म कर चुके हैं निपल बच्चे। अब बस दोनों पी रहे, इनको बहुत ही अब पीने लगे। कल नहीं पी पा रहे थे, आज पीने लगे। और ये देखो ये अपनी माँ के पास है, ये पत्ता खा रही है। खत्म मम्मी। मम्मी दूध उसने सारा पी लिया निपल का। 3 टाइम दूध पिला दिया था। अब जब बकरी ठीक हुई जाए तब अब वो खुद ही पिलाने लगी। देखिए फ्रेंड, और इसके बच्चे जो हैं तो देखो मेरे ऊपर देखो कैसे चढ़ रहा है। ये जंप वाओ, जंप कर रहा खूब अच्छे से। हाँ क्या बोले बताओ बताओ, कान खाओगे? बाल खा रहे ना भाई, बाल ना खाना, ना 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 ना, बहुत शैतान हो तुम। ऊपर चढ़ रहे देखो कैसे चढ़ रहे। आह अब हमने निपल दूध बच्चों को पिला दिया। अब हम जा रहे हैं अपने घर, खाने आने की तैयारी करेंगे जाके। और सुबह का टाइम है और निपल ढालूंगा, निपल रही ना कुत्ता ले जाएंगे। इनके देखो बोरा वोरा कितनी व्यवस्था अच्छे से करें, तब भी हमें बकरी परेशान हो गई है बेचारी। इनके छोटे छोटे बच्चों के लिए देखो छोटा स्वेटर, और वो देखो वहाँ पे ये टंगे है। ये देखो कैसे खेलती है। ये स्वेटर इनके ये रख दिए थे। और देखो हमारे बैगन कितने बढ़िया बढ़िया लग गए। जी देखो, आप लोगों को अगर बैगन खाने हैं तो भैया ले जाइए आए कि एम से। देखो चीटे चीटे हो गए हैं, मिर्च बहुत तेज है। ये भिंडी हमें लगी देखो। भिंडी भी आ गई है। ये देखो भिंडी की सब्जी भी खा लेना जिसे भी खाना है। धनिया टोलो, धनिया धनिया टोलो। काफी लगी है। टमाटर भी पक गए हैं देखो, टमाटर पक गए। लो तुम खा लो, तुम खा लो, ये खाएगा ये खाएगा। ये देखो टमाटर ला लेगा। मेरे 4 छोटे छोटे मेहमान बकरी के बच्चे 4। और आ तुम भी आ, तुम भी आ। बाहुबली है, भाग रही है, ये बाहुबली है ऊपर। बाहुबली है। आरूसी बोल रही है बाहुबली है। आरूसी भैया खूब संभालती रहती हैं, दूध टाइम से दिलाती हैं, बच्चे आराम से दूध पी लेते हैं ठीक से। चले आरूसी अपनी बहन को गोदी ले लिया। विपल ना पिलाना, बकरी की है झूठी। हमारा ये देखो कितना अच्छा लग रहा है मेरा प्लाट, वो मेरा घर। और इधर बच्चे पढ़ रहे हैं। देखो इधर बैठे बच्चे पढ़ रहे हैं। बच्चे मेरे प्लाट में खूब खेल रहे हैं आराम से। चलो भैया अब चलें। देखो आज इनकी गाड़ी यहाँ खड़ी कर दी गई। और ये बच्चा आ गया, ये हमारा बच्चा बहुत ही स्वीट है। यहाँ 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 भाग जात, बहुत जल्दी भागत भाई। ये बकरी तो सही है, इस बकरी को हम नहीं बेचेंगे। ये बकरी नहीं है, उस बकरी को हम बेच देंगे। इसकी तबीयत ठीक हो जाए तो उसके बदले छोटी सी अच्छी सी बकरियाँ ले लेंगे। और वो बच्चे भी हैं 4। देखो ये कैसे सुन रही है, सुनती कैसे है। जानवर भी समझदार होते हैं, ऐसी बात नहीं है, काफ़ी समझदार होते हैं। देखो खूब ध्यान से देते। और ये देखो मेरा बाहुबली, आरूसी ने इसका नाम बाहुबली रख दिया। ये बाहुबली है, इसका नाम बाहुबली। गुड गुड क्यूट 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 क्यूट। देखा मम्मी सिस्टर है बाहुबली की जो सिस्टर है, और ये मुँह बोली सिस्टर है। और ये दोनों देखो कैसे दौड़ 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 के भागते हैं इसे। देखो चलो भाई अब चलते हैं। चलो आप लोगों को हमने सारी प्लाट में ही ये ब्लॉग अपना बनाया था, आप लोगों को दिखा दिया। और भाई
वो बकरी बस ठीक हो जाए, आराम करे। बाबा जी इसकी कृपा बनाए रखना है, बकरी को ठीक कर दें। इसके छोटे छोटे देखो जो बच्चे हैं, और ये तो देखो कितना शैतान है, मेरे ऊपर ही सवारी कर लो देखो। हाँ हाँ, ये देखो जानवर तक लो जानने लगते हैं, देखो आराम से मेरे ऊपर चढ़ रहा है ऐसे हो चला। आ ले, आजा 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 आजा। ये देखो अब दोनों मेरे पास आ गए। मेरे घर का कोई भी सदस्य अगर यहाँ पे आ जाए प्लाट में, तो ये बच्चे तुरंत ही इनको मुँह चाटने लगते हैं। मतलब जानवर में इतनी समझदारी होती है, आप लोग तो जान ही सकते हैं। देखो अब देखो अपने, उसको भूख लगती तुरंत ही दूध अपने आप से पीने लगते हैं बच्चे। आप लोगों को मैंने बकरी के दिखाए, मेरी बकरी बीमार हो गई थी तो उसके बच्चे अच्छे दिखाए। और आप लोगों को ब्लॉग मेरा अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। अगले ब्लॉग के साथ फिर मिलेंगे। और हम जा रहे हैं, ये धनिया खोट ले, तहरी बनाने जा रहे हैं, तहरी बनाएंगे जाके। आप लोगों को हम अगले ब्लॉग में फिर से मिलेंगे, तब के लिए बाय बाय।